आपका डिस्प्ले हो गया, ये आपके ऑपरेट्स हो गए, पावर है, ये आपका अलार्म साइलेंस है, एग्जिट आने के लिए है, विंडो चेंज करने के लिए है, और ये इंस्पिरेटरी पोर्ट है, ये एक्सपिरेटरी पोर्ट है, ये एक्सपिरेटरी ब्लॉक है, ऐसे निकलता है। ठीक है, कभी भी वैसे तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर पड़ती भी है तो आपको निकालने के लिए क्या करना है, हमेशा पहले इसको पकड़ के रखना है, वरना अगर किसी ने यूं कर दिया और ये नीचे गिर जाएगा और टूट जाएगा, फिर वो आपके बहुत महंगा कॉस्ट है। हाँ जी, एक्सपिरेटरी ब्लॉक है, इसके अंदर फ्लो सेंसर है, डायफ्राम्स है, तो इसकी कॉस्ट है लगे। ठीक है, तो ये हो गया, ये इसको लगाने का तरीका, ये पहले ये वाला पार्ट लगाना है इसमें और पुश करेंगे ये ब्लॉक हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ ह्यूमिडिफायर हैंग होता है, अगर आप न्यूनेटर यूज़ करेंगे, जैसे न्यूनेटर में यूज़ करेंगे तो प्रॉक्सिमा सेंसर यहाँ कनेक्ट होता है उसकी टेबल से। ठीक है, तो ऑन ऑफ करने के लिए है, कंप्रेसर तो हमने ऑन कर ही रखा है, यूनिट ऑन करने के लिए ये वाला स्विच आप दबाएंगे। ठीक है, और इसको प्रेस करके होल्ड करेंगे, अब ये स्विच ऑन हो रहा है। ठीक है, आपको इसमें सारे मोड्स मिल जाएंगे, वॉल्यूम कंट्रोल, प्रेशर कंट्रोल, वॉल्यूम एसआईएमवी के साथ, प्रेशर एसआईएमवी के साथ, पीआरवीसी विद एसआईएमवी, बाई लेवल है इसमें जो बाईपैस